10 ऐसे सॉफ्टवेयर जो आपको अपने वीडियो में लगानी चाहिए, पार्ट 2। अगर आपको इनके डाउनलोडर्स चाहिए तो मैं उनके वीडियो का टाइटल दे दूंगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना। आज की वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए बाय।